लोग फार्म टेक चलो एक साफ की निकाल हैं बड़ी वाली निकाल दे, ऊपर वाली निकाल दे, नीचे भी से निकाल लो, निकाल कान पर एक और बच गई सुई और कहाँ हो तेरी तरफ भाई तरफ हुई है वो तरफ ठीक कर लो। तुम गोली साफ्ट क्यों निकाल दो हैं जा क्यों निकालने साफ्ट हाँ क्या साफ्ट ही निकालो ना यार भैया, अभी तो सोच रहे थे यार साफ्ट ही निकालो ना। तो बंद कर दो खेल खत्म पैसा जम